So have you tried adding two views in GeoGebra? Yes, sir. Good. And what is the conclusion? What is the Our conclusion? conclusion is that we learn yesterday interference of wave. The waves are in same frequency. No, I mean, can you add the two waves when they are having the different frequency? Yes Yes, or sir. no? Yes, sir. Yes, We we can, can. sir. We. You can add. Okay. And how about the output, whether it is a kind of wave or you are not getting any output? So we are getting output, but it is not That harmonious. is very correct, that you are getting the output, but it is not harmonious, or it is not the in the same way what we were expecting, a standard wave. Okay, so it is not a standard wave, but that's okay, it doesn't matter. My question was whether if the waves will interfere with each other if they have different frequency or different amplitude or something different. What do you say, like phase and all these things? But we have studied these conditions. I hope you remember these conditions. You told me yesterday. What this condition says that wave should have same frequency, it should be monochromatic, coherent, same direction. Sir, I think this Why? was Why? for YDSE, sir, for Young's double slit experiment. I think this was a condition. Yeah, but this is common. I mean, these conditions are common. For any interference, these conditions should be there. Right? Yes, sir. But you have experience that even if the waves don't have same frequency or phase or direction or something else, still they interfere. We are missing something. What these conditions are for? So for Yes. harmonious, oh, so for constructive interference. And ना कंस्ट्रक्टिव तो वैसे भी हो जाएगा ना, कोई दिक्कत नहीं, कहीं ना कहीं तो होगा ना, कहीं ना कहीं तो कंस्ट्रक्टिव होगा। मैक्सिमम आउटपुट मिले इसलिए. हाँ, दैट इज वेरी करेक्ट। इफ यू डू द एक्सपेरिमेंट विद यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, ओके, एंड फॉर एग्जांपल 12th में आपने थियोरेटिकली किया है, ठीक है, सो व्हेन यू टॉक अबाउट दिस, what happens is that what are the output you are getting, it is sharp. और आपने देखा होगा कि the output that you get with Young's double slit experiment is something like this, maybe horizontal or vertical, whatever you think about it. So these are the strips, and some strips are white and some strips are, sorry, some strips are Black, bright and some strips are dark. dark. Okay, so let me write like this is bright and this is dark. Bright, sorry, this is bright. Okay, the strips are this, and the dark one is this, in between. Okay, any doubt? No, sir. Now, if we don't have the same frequency or same amplitude, then we will not get this kind of pattern in Young's double slit experiment. Okay, that will be a kind of pattern where somewhere there will be bright, somewhere there will be dark, and somewhere the intensity will be very less, but it will not be dark. Somewhere the intensity may be high, but it is not going to be the highest one, like maximum. Okay. Now the question is, what are the pattern you are getting here? You are getting dark. Dark means I can understand this is blank. Sorry, this is black. Okay? What do you mean by bright? Come on, speak out. You can type your answer. What is mean by bright? Bright band.
वहां पे इज देयर ओनली वन स्टूडेंट इन द क्लास? एम आई ऑडिबल टू ऑल? सर वहाँ पे वेवलेंथ ज्यादा है सबसे ज्यादा लाइट की, या फ्रीक्वेंसी ज्यादा है इसलिए सर जो वेव्स आ रही है नहीं वहाँ पे कंस्ट्रक्टिव नहीं इंटरफेरेंस हो रहा है, मैक्सिमम आउटपुट है। नहीं दैट इज ओके. कंस्ट्रक्टिव हो रहा है, दैट इज ओके. व्हाट डू यू मीन बाय ब्राइट बैंड? ब्राइट बैंड कौन से कलर का होता है? कलर ही नहीं होता. सर डार्क कलर अगर समझ हम में आता है. सर अगर हम वाइट लाइट लेते हैं तो सर वाइट कलर का ही होना चाहिए अंटिल हम उसको प्रिज्म से पास करा रहे हैं। सर एनीबडी एल्स? बाकी लोग है कि नहीं मीटिंग में? ओके लेट मी टेक द नेम्स. लेट स्टार्ट विद आस्था. व्हाट डू यू थिंक, व्हाट कुड बी द ब्राइट बैंड? कौन से कलर का होगा? नो आइडिया सर। ओके आदित्य. सर उसका कलर फिक्स नहीं रहता सर, इंडिविजुअल रहता ना, इंडिविजुअल मतलब क्या? किस पे डिपेंड मतलब रहेगा? यू आर राइट, सर फिक्स नहीं रहेगा. उसकी विड्थ जैसे जैसे बढ़ेंगी सर तो उसका कलर चेंज होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि सर हम रबड़ को किसी एक कलर को जब उसको खींचते हैं तो उसका कलर चेंज होता है सर। सॉरी नो बट दिस इज नॉट रबर, दिस इज लाइट. सर फ्रीक्वेंसी नो आई डोंट माइंड इफ यू गिव रॉन्ग आंसर, इट डजेंट मैटर. प्रॉब्लम ठीक इज दैट यू शुड थिंक. आपने 12th में इसको बार बार रिपीट किया होगा, राइट? नेवर थॉट दैट अरे ये ब्राइट मतलब कौन सा कलर होता है? तो ब्राइट मतलब सर रेड होगा मेरे हिसाब से सर। रेड ही क्यों होगा? आपका फेवरेट है इसलिए. नहीं सर फेवरेट नहीं है सर, रेड मेरा इसलिए सर फेवरेट रेड ब्लू है की तो ब्लू वेवलेंथ, होगा क्या? रेड नहीं की सर, वेवलेंथ सर सबसे ज्यादा होती है इसलिए सर ज्यादा नहीं जल्दी दिखेगा नहीं सर। नहीं नहीं सोचो, आप सोचो. द ऑब्जेक्टिव इज नॉट टू गिव कैन यू नोट्स. क्वेश्चन रिपीट द क्वेश्चन वंस? इज व्हेन यू गेट द यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, व्हेन यू गेट दिस डार्क एंड ब्राइट बैंड. डार्क वी अंडरस्टैंड, डार्क मीन्स ब्लैक. ओके देयर इज नो प्रॉब्लम. व्हाट डज सर इट मीन बाय द ब्राइट बैंड? ये ब्राइट बैंड जो मिलता है ना, वो कौन से कलर का होता है? वेरी सिंपल क्वेश्चन. ब्लू कलर आस्था कैन यू रिपीट? ओके होगा क्या? ब्लू आस्था सेज ब्लू. ओके सर सर मेरे हिसाब वायलेट. से वॉयलेट होगा सर। ओके रितेश सेज वायलेट. सर लव येलो सेज रेड. सर येलो. व्हाइट और ऑन व्हाट फैक्टर इट विल सर डिपेंड? ऑरेंज सर सेज थोड़ी होगा सर, इट इंडिगो. मे बी डिपेंड ऑन टेम्परेचर। ओके टेम्परेचर ऑफ व्हाट? ऑफ द ऑब्जेक्ट ऑन विच वी आर डूइंग इट नहीं, टेम्परेचर पे कैसे चेंज होगा? सर जैसे मैं मान लो कि सर आप, मैं एक आपको रेड एग्जांपल एक्सपीरियंस देता हूँ कि दोज हु आर नॉट फ्रॉम महाराष्ट्र, लेट मी टेल यू कि महाराष्ट्र की जो बसेस होती है वो रेड कलर की होती है. गर्म होने के बाद वो कलर चेंज होता है क्या? नहीं ये सर, नहीं इट होता है. डिपेंड्स अपॉन वेवलेंथ। वेवलेंथ ऑफ वर्ड? ये देखो मजा आना चाहिए. यस सर बहुत वेवलेंथ सिंपल क्वेश्चन है ऑफ ये. लाइट विच लाइट? सोर्स लाइट। एग्जैक्टली. भाई जो जैसे आप लाइट यूज करोगे, यू आर राइट सार्थक, यू आर वेरी क्लोज. सो इफ यू आर यूजिंग द रेड कलर सोर्स, देन इट विल अपियर एज रेड. इफ यू आर यूजिंग येलो, देन इट विल बी येलो. अगर आप व्हाइट कलर का पेपर देख रहे हैं किसी भी कलर के लाइट में, इट विल अपियर ऑफ दैट कलर.
आर यू गेटिंग माय पॉइंट? यस सर. सो दिस डिपेंड्स ऑन द यस सर द सोर्स. सोर्स जो है आपका उस पे डिपेंड है. इट डजंट डिपेंड ऑन कि आप कौन सा ऑब्जेक्ट यूज कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं. सो ब्राइट इट मींस द कलर ऑफ सोर्स और द वेवलेंथ ऑफ सोर्स. Now, if there is only one source, then we will have only one color. I mean, one source means one source of single wavelength. For example, the sodium vapor lamp. So, it is of yellow color. So, you can get this yellow color bright bands. Okay. And we'll see in Newton's rings. We'll see the different colors of rings. So, if you are using the source as yellow color, sodium vapor, then it will appear as yellow. If you are using red, then it will appear as red. If you are using blue, so it depends on what kind of source you are using. Okay, clear? Any doubt? Sir. Yeah. Any doubt? Nahi? Pakka? Okay. रिपीट ये क्या है? इट्स बहुत सिंपल है. दिस इज वेरी सिंपल एक्चुअली. दिस इज योर स्लिट. दिस इज द सोर्स ऑफ लाइट. ओके, दिस इज व्हाट द एक्सपेरिमेंट यू डिड. एंड देन वी हैव द डबल स्लिट हियर. एंड देन वी हैव द इंटरफेरेंस पैटर्न ऑन द स्क्रीन. ओके, सो व्हाट एवर यू सी ऑन द स्क्रीन, डार्क इज डार्क. डार्क मीन्स ब्लैक. यू आर नॉट गेटिंग एनी लाइट. बट ब्राइट मीन्स whatever the source you are using. Suppose you are using the yellow color source, then it will appear yellow. If it is red, then this bright band will appear as red. So it is the source of color of source. Okay, source light jo aap use kar rahe. Are you getting my point? Yes sir. Yes sir. Now tell me, this is very simple. What is the color of banana? रायपन बनाना इज येलो. ठीक है, व्हेन डू यू सी बनाना एज येलो? सर जब वो पक जाता है तो. हाँ, और फॉर एग्जाम्पल इफ यू गो टू अ मॉल और एनी शॉप टू बाय क्लॉथ. ओके, सो दे प्लीज स्विच ऑफ योर माइक. आपको ऐसा लगता है कि ये शॉप में तो अलग ही दिख रहा था कलर और ये घर पे आके अलग ही दिख रहा है, ऐसा होता है? यस सर. यस सर. यस सर. यस. मतलब आपने ढंग से नहीं देखा या दुकानदार ने ढंग से दिखाया नहीं? सर वो लाइट का फर्क है. प्रॉब्लम होता है सर लाइट. एग्जैक्टली एग्जैक्टली. नाउ इफ आई वांट टू सी दिस येलो बनाना एज ब्लैक बनाना, व्हाट शुड आई डू? ब्लू किसने बोला? वेरी राइट वेरी राइट. व्हेन यू सी दिस येलो बनाना इन ब्लू लाइट, इट अपीयर्स ब्लैक. सर व्हाई नॉट ग्रीन सर? सो बिकॉज ब्लू एंड येलो वुड कंबाइन टू मेक. या यू आर राइट, यू आर राइट. व्हाई नॉट ब्लू? बिकॉज व्हाई नॉट ग्रीन? आर दीज टू आर द कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स. ओके, व्हाट डू यू मीन बाय कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स? कॉम्प्लीमेंट्री मीन्स they add together to give the dark pattern, yellow plus say blue, of course specific wavelength, then it will be dark. That means there will be destructive interference everywhere.
ऑफ कोर्स द वेवलेंथ्स आर डिफरेंट ओके बट स्टिल इट विल बी अ डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस. इन अदर वर्ड्स व्हाट वी कैन से दैट इफ यू हैव कलर वन एंड कलर टू इट कैन इंटरफेयर हियर एंड इट कैन गिव द कलर थ्री. आर यू गेटिंग माय पॉइंट सर? लेकिन सर येलो ब्लू तो ग्रीन देता है सर, आपने ब्लैक बोला तो सर ये कैसे सर? करके देखो, करके देखो, करके देखो, होता है डार्क होता है, इतना डार्क होता है कि इट अपीयर्स बिल्कुल ब्लैक ही दिखता है वो. ठीक है करके देखो. दीज आर दी कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स. मिक्सिंग ऑफ कलर इज डिफरेंट, कॉम्प्लीमेंट्री कलर इज डिफरेंट. ठीक है मिक्सिंग जब आप करते हैं तो देन यू हैव डिफरेंट प्रोपोर्शन ऑफ येलो एंड ब्लू. तो इट डिपेंड्स ऑन प्रोपोर्शन. ब्लू ब्लू ज्यादा रखेंगे तो अलग कलर आएगा, येलो ज्यादा रखेंगे तो अलग कलर आएगा, ग्रीन में अलग अलग शेड आएंगे. ठीक है बट द इंटरफेरेंस इज डिफरेंट थिंग. ठीक है नाउ लेट अस टेक अनदर एग्जांपल. इफ यू गो टू सपोज गोल्डस्मिथ, सोनार की दुकान पे जाते हैं आप, वहां आपको किस कलर के लाइट्स दिखते? सर सेम फ्रीक्वेंसी से, क्योंकि गोल्ड का भी कलर येलोइश होता है ना सर, इसलिए सर. सर तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो जाएगा वेलेंस में सर, तो उससे क्या होगा सर? तो वो चीज और ज्यादा ब्राइट दिखेगी सर, और ज्यादा उसकी क्वालिटी और अच्छी दिखेगी. एग्जैक्टली. नाउ दिस इज व्हाट यू आर डूइंग विथ ऑलमोस्ट एवरीथिंग व्हिच यू वांट टू मेक एज व्हाट यू कैन से ब्राइट दिखना चाहिए कोई भी चीज. हैव यू सीन द कलर ऑफ योर व्हीकल व्हेन इट वाज वेरी न्यू? यस सर. शाइनिंग सर. कुछ आजकल जो आते हैं मैट कलर भी आते हैं बट नॉर्मली पीपल डोंट प्रिफर मैट कलर. मोस्टली ऑल दी कलर्स दे आर शाइनिंग. व्हाई? अच्छी दिखनी चाहिए सर गाड़ी. बेटा प्लास्टिक कोटिंग हैड बीन इन्वॉल्व सो टू सर दैट द लाइट शुड रिफ्लेक्ट फ्रॉम दैट. Very correct. Very correct. I'm really satisfied with your logical answers. This is a thin film that will reflect maximum color of particular wavelength. For example, if your car is red, then it will reflect the red color maximum so that it will appear bright red instead of dull red. Dull red wala agar hota to koi dekhta kya? Leta kya koi car? Nice, so we will study this thin film everywhere. Even you can see the, for example, कुछ लोगों के glasses जो होते हैं अभी now I can't show right now, but the glasses are so transparent कि आपको reflection दिखता ही नहीं. आप समझ में आ रहे हैं? Glasses मतलब ये चश्मा. कुछ लोग फेस की तरफ देखेंगे तो आंखें क्लियर दिखती है, लेकिन कुछ लोग जैसे मेरा चश्मा है, द नंबर कीप ऑन चेंजिंग, सो आई यूज नॉर्मली द चीपर ग्लासेस, सो दैट डजंट हैव एनी काइंड ऑफ कोटिंग. सो अगर आप उसको धूप में देखेंगे तो रिफ्लेक्शन दिखेगा. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? यस सर. सो दिस कोटिंग इज डन फॉर एंटी रिफ्लेक्शन. रिफ्लेक्शन नहीं होना चाहिए इसलिए. तो आपका जो फेस दिखेगा या आंखें दिखेंगी वो क्लियर दिखेगी. देयर विल बी नो रिफ्लेक्शन फ्रॉम द ग्लासेस इफ यू आर यूजिंग एंटी रिफ्लेक्टिंग ग्लासेस. सो देयर इज अ थीन फिल्म. सो थीन फिल्म्स आर एवरीवेयर. सर ये जो सर आजकल देख रहे हैं सर डिवाइसेस में एंटी ग्लेयर प्रॉपर्टीज होती है, एंटी ग्लेयर स्क्रीन आती हैं सर, सो उसका क्या यूज होता है? सो वो जो ब्लू लाइट होती है सर वो हमें हार्मफुल क्यों होती है सर रेटिनास के लिए, से ये बता दीजिए. ब्लू लाइट इज इरिटेटिंग. ब्लू लाइट की फ्रीक्वेंसी ज्यादा होती है. नॉर्मली वी आर सेंसिटिव टू द ग्रीन लाइट, आई थिंक 5500 एंगस्ट्रॉम, 550 नैनोमीटर. सो दैट इज वेरी गुड फॉर आवर आईज,
जैसे आप हॉस्पिटल में देखेंगे या इधर उधर देखेंगे तो ग्रीन कलर आपको बहुत अच्छा लगता है आंखों को, ठीक है, दैट इज अ बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी. बट इफ यू स्टार्ट, एनीबडी हैज एनी अदर क्वेरी? हाँ, तो वही मैं बता रहा हूँ. When you talk about glare or when you talk about higher frequency oscillations, then it is irritating for our eyes. तो इसलिए वो अच्छा नहीं लगता हमें, तो इसलिए एंटी ग्लेयर यूज किया जाता है. आप देखो जब आप धूप में अगर कहीं ट्रैवल कर रहे, आगे से अगर ट्रक आ रहा है तो ट्रक का जो शीशा होता है ना, मिरर, नॉट मिरर, ग्लास, विंडशील्ड, हाँ नहीं विंडशील्ड भी नहीं, ग्लास जो होता है उससे जो रिफ्लेक्शन होता है ना, इट इज रियली इरिटेटिंग. और यू टॉक अबाउट दी रोड्स, टार रोड्स, टार रोड से जो रिफ्लेक्शन होता है समर में, आप गॉगल लगा के क्यों चलते हैं समर में? सर धूप ज्यादा लगती है आंखों पे इसलिए सर. नहीं वो तो इंटेंसिटी कम हो गई बस, यूवी रे इज नॉट, वो 100 रुपए वाले जो ब्लॉक गॉगल होते हैं ना, वो इंटेंसिटी कम करते हैं सिर्फ. दे आर कॉल्ड एज पोलराइज्ड ग्लासेस. तो पोलराइजेशन का भी एक सर, वो रिफ्लेक्ट होता है. हां सर, उसमें सारे कलर होते हैं सर, उसमें हर सारे कलर होते हैं उसमें. बट नाउ व्हाट वी डू इज वी जस्ट स्टॉप सम काइंड ऑफ पोलराइजेशन व्हिच इज हार्मफुल फॉर आवर आईज और इरिटेटिंग फॉर आवर आईज. ठीक है, धूप में अगर आप किसी तालाब के पास बैठे हैं तो तालाब से जो ये आता है ना रिफ्लेक्शन, इट इज इरिटेटिंग, बहुत ज्यादा इरिटेटिंग होता है. विल स्टडी इट इन डिटेल, दैट इज अ पार्ट ऑफ पोलराइजेशन. ठीक है, सो ग्लेयर टू सम एक्सटेंट इट इज अ पार्ट ऑफ इंटेंसिटी विच इज नॉट गुड फॉर अवर आईज, ऑल्सो द पोलराइजेशन. ओके, तो वो हम कम करना चाहते हैं, बट दैट इज नॉट द पार्ट ऑफ इंटरफेरेंस, दैट इज द पार्ट ऑफ पोलराइजेशन दैट वी विल स्टडी इन नेक्स्ट चैप्टर. ठीक है, यस सर. सो हियर व्हाट वी हैव अंडरस्टूड इज दैट इंटरफेरेंस इज नॉट ओनली अबाउट द टू वेव्स विद इक्वल एम्पलीट्यूड और इक्वल फ्रीक्वेंसी एंड इक्वल फेज एंड सो फोर्थ. इंटरफेरेंस कैन हैपन बिटवीन एनी टू वेव्स. But the problem is that we will not be able to see that particular pattern what we are trying to study. So if you want to study the interference, then you will have to think about this, all these conditions. So all these conditions are for steady interference pattern. Agar aapke paas notes hai 12th ke, to aap dekh lo isme. So this is not the condition for interference. It is a condition for steady interference pattern. ठीक, क्लियर? यस सर. नाउ यू आर एट होम सो यू कैन प्रिपेयर द सोप बबल्स एंड आई वांट यू टू टेक अ फोटोग्राफ ऑफ दैट सोप बबल अलोंग विद योर फेस एंड पोस्ट इट. ठीक है, ग्रुप में नहीं करना है. सो आई विल सिलेक्ट वन और टू फोटोज एंड आई विल शो यू टुमारो. And then, secondly, what you can do is you can just move that or shake that bubble slightly. So, what do you see? Color वैसे के वैसे रहेंगे? No, sir. Sir. What happened? Sir, can you repeat it, please? Yeah. If you see the colors of soap bubble, and then if the soap bubble is shaking, so will that colors will remain same or it will change? No sir, it will change. It will change. Color will be, sir, even if yellow, red and orange and somewhat of the green. Okay, observe very carefully. Can you see all 7 colors? Yes sir. When it is stable or when it is shaking? When it is stable. And even if it is stable, the colors will keep on changing. So why it happens? Sir, because soap bubble is moving inside, sir, because it is made up of water. If we see soap bubble very clearly, it is moving on. Yes, very correct. So the thickness of the soap bubble is keep on changing.
एंड देयर फोर वी गेट दी डिफरेंट कलर्स. मान लो कि ऐसा आपको एक्सपेरिमेंट दे दिया एंड देन आई आस्क यू फाइंड आउट दी थिकनेस ऑफ दिस सोप फिल्म, यू कैन नॉट फाइंड इट आउट बिकॉज इट इज नॉट स्टडी, इट इज कंटिन्यूअसली मूविंग, इट इज कंटिन्यूअसली चेंजिंग. ओके, सो फॉर स्टडी इंटरफेरेंस पैटर्न वी नीड, प्लीज स्विच ऑफ योर माइक व्हेनेवर इट इज नॉट नीडेड. So when we are talking about the steady interference pattern, we need a constant, the equal wavelength or equal frequency or equal amplitude and all these conditions, so that we can study the interference pattern. Otherwise, interference is everywhere. It is everywhere. जैसे गोल्डस्मिथ का हमने example लिया. So to shine these yellow color ornaments, gold ornaments, they are using the yellow colors. Yellow color lights, so that the yellow color light falls on these yellow ornaments and it will give the more brightness. And this is used in photography also. Jinko photography mein interest hai, they know the they are using kind of filters, different filters, right? And also they are using particular lighting. Why particular lighting is used? Just to enhance the स्किन, स्किन पे जो लाइट आ रहा है उसका इफेक्ट जो है वो आपको अच्छा मिल. गलती से आपने नीचे से अगर लाइट दे दिया, ठीक है, चेहरे के नीचे से, जैसे आप रात में करके देखो कैसे दिखता है. अगर आप मोबाइल मोबाइल का लाइट अगर नीचे से लगा रहे भूत जैसे. हाँ, सो द इफेक्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट. और ये जो है वो दिस इज एवरीथिंग इज इंटरफेरेंस. इंटरफेरेंस इज नॉट ओनली इन पीजीस बुक. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? यस यस. नाउ आई विल गिव यू सम थियोरेटिकल बैकग्राउंड एंड आई एम नॉट गोइंग टू डिराइव इट. ओके, सो थिन फिल्म इंटरफेरेंस, इंटरफेरेंस वी अंडरस्टूड. विल टॉक अबाउट थिन फिल्म इंटरफेरेंस. नाउ व्हाट इज मीन बाय थिन फिल्म and which thickness this thin film should have. So ideally, if the thickness of the thin film, it is shown by T, if of the order of say 5000 angstrom. Now 5000 angstrom matlab kitna nanometer? So 50 nanometer. Correctly batao. No, kitna micrometer? Karo calculation karo. इसलिए मैंने आपको वो ये दिया था एग्जांपल. इससे पहले हमने जो सवाल किए कन्वर्शन के, सर 5000 एंगस्ट्रॉम मतलब सर 500 नैनोमीटर. एनी अदर आंसर? चलो टाइप करो आंसर फटाफट. सर 190 नैनोमीटर. 190, ओके. चलो मैं एक एक लिखता हूं. इट शुड बी वेरी क्लियर इन योर माइंड. एक तो आ गया, पहले तो लव ने बताया 50 नैनोमीटर, उसके बाद 500 नैनोमीटर. सर 5 नैनोमीटर और okay, how to solve 500 nanometer, sir. Sir, 500. Okay, काफी लोग 500. Okay, 500 nanometer. Okay, what you can write this as 5000 angstrom means 5000 multiplied by how much meter? 10 to the power minus 10. Okay, now I can write this as 500 into 10 into 10 to the power minus 10 meter. Why I'm writing like this? Because this is 500 into 10 to the power. ये कितना हो जाएगा? ये plus 1 है, ये minus 10 है. Nine. This is minus 9 meter. Now 10 to the power minus 9 meter is nanometer. Nanometer. Now how to convert it to micrometer? 0.5 micrometer. 0.5. Okay. So 500 into 10 to the power माइनस नाइन है. माइक्रोमीटर क्या होता है? 10 टू द पावर कितना होता है? माइनस सिक्स.
माइनस सिक्स होता है. सो व्हाट आई राइट इज माइनस थ्री हियर एंड माइनस सिक्स हियर. डिस्कस दिस इज माइक्रोमीटर. सो 500 इनटू 10 टू द पावर माइनस थ्री 0.5 बिकॉज दिस इज 10 टू द पावर माइनस थ्री इज 1/1000. सो 0.5 माइक्रोमीटर. ठीक है. सो हाउ थिन, अगेन द क्वेश्चन कम्स, हाउ थिन 0.5 माइक्रोमीटर मतलब कितना. नाउ वी हैव टू कंपेयर विद समथिंग, समथिंग दैट वी नो, राइट. सो यू नो द थिकनेस ऑफ ह्यूमन हेयर. ह्यूमन हेयर का थिकनेस कितना होता है? नहीं पता. सर्च करो, गूगल बता देगा आपको अप्रोक्सीमेटली. प्लीज स्विच ऑफ योर माइक. 80,000 to 10,000 nanometer. 3,000 to 10,000 nanometer. Okay, that is what Google says. Okay, let me write here. 17 to 180 micrometer. 3,000 to कितना बताएं? Sir, 70 to 30 micrometer. 7 into 30. 7 to 30. 7 to 30. Okay, okay. 7 to 30 micrometer. Now, if we compare these two, now understand this. You know the thickness of the human hair. ठीक है? बहुत ही पतले होंगे तो 7 micrometer हो जाएगा. ठीक है? On an average, 10 micrometer लेते हैं. ठीक है? And this is 0.5. So it is almost 20 times lesser. इससे भी thin जो film होती है, that is called as thin film. Are you getting my point? Yes, sir. Now we consider what happens with this thin film. For example, this thin film has two faces, upper face and a lower face. Let me take the scale. So, for any film, we have this two different faces. Okay, let us consider this is upper face and this is the lower face. And let us consider the light is incident on the upper face at say 50 degree. Okay, so this is the incident light. The similar situation you have already studied. Similar. Suppose this is point A and this is point B. So the light is falling from point A to point B. What will happen at point B? Now this is the light reflects. A. Yes, light will reflect and only light will reflect. What are the amount of light will be, sir? Transmitted. Okay, transmit bhi hogi, that is called as refraction. Yes, sir, refraction. Okay. So this will be the refraction. That is, I'm showing it with the green color. Okay. And this will be the reflection. Okay. Exact nikalna hai aapko. Okay. Now, when it refracts, then it may be reflected from this point also, say point C. यहाँ पे अगर हम point C लेते हैं, ठीक है? तो यहाँ से भी ये reflect हो जाएगी अंदर की तरफ. Are you getting my point? कैसे? Yes, sir. Yes, sir. And also, it is possible that it will get refracted in the other medium, and this should be the same. ये जो 50 degree का angle यहाँ पे आया, इसको parallel ही ये आएगी. So I'll just show with red.
Okay. Are you getting this point? Yes, no. Yes, sir. Now, whatever the light is reflected, okay, ये इस direction में reflect होगी. Now, this light will get refracted here also. Clear? यहाँ से भी ऐसे refract होगी. Not reflect, refract. क्योंकि ये medium 2 से, ये medium 2 है, suppose, ये medium 1 है. Again, this is medium 1. So, medium 2 से medium 1 में जा रही है, तो this is refraction. From medium 1, it is going to medium 2. So, say A, B, C, and then D. Okay, and then E and F. So, B, F is the reflected, whereas D, E is refracted. But they are in the same medium. Okay. Now, you have to find out the phase difference. And if the phase difference is integral multiple of lambda, then it is constructive interference. It is odd multiple of half lambda, then it is destructive interference. Ye to pata hai aapko, 12th mein padha hai humne, right? Yes, sir. So, draw this diagram. So, draw karo. And then, write down the condition. The phase difference. Sir, measurement randomly lena hai na? Haan, measurement aap random le sakte. But the direction should be the same. Angle up theek se ye karo. Not phase, it is path difference, not phase difference. Path difference is suppose n lambda, then it is bright. And if it is, isko alag alag tarike se likh sakte. So 2n plus 1 by 2 lambda. Or it is also written as n plus half. Aise bhi likh sakte lambda. Done. Now to find out the path difference, what we do is we just make a arrangement so that we just find out two waves with the same phase. ये कैसे पता चलेगा हमें कि ये same phase में है कि नहीं? ये कैसे पता चलेगा? Suppose we have point say D and say point M. Now, how can you say that point D and M are in same phase? Or why you can say the points are in same phase? Any idea? Sir, due to the B point, sir, means we can prove that. ये कैसे प्रूव करेंगे? ये कोई भी दो पॉइंट, अगर मान लो कि लाइट आ रहा है, ठीक है, लेट मी टेक दिस, आप ड्रॉ कर लिया आप लोगों ने, दिस इज एडिशनल इंफॉर्मेशन, तो मैं साइड में लिख लेता हूँ, ठीक है. सपोज द लाइट इज कमिंग एंड आपने वो यंग्स थ्योरी, सॉरी यंग नहीं, कौन था वो, डी हाइजन, क्रिस्टन हाइजन, उसकी थ्योरी पढ़ी 12th में? यस सर. सो व्हाट वी से इज दिस टू पॉइंट्स एक्स एंड दिस इज वाई, बोथ हैव सेम फेज, यस नो? मैं सही कहा गलत कहा? बोथ हैव सेम फेज, यस नो? अरे यस बोलो या नो बोलो, क्या होगा ज्यादा ज्यादा गलत हो जाएगा, इससे ज्यादा क्या होगा? यस सर. यस सर. कैसे आप बोल सकते हैं कि दिस टू हैव द सेम फेज? व्हाट इज योर लॉजिक?
इसको क्या बोलते हैं, ये जो हमने एक्स वाई जो बनाया ना, ये ग्रीन कलर का, इसको क्या बोलते हैं सर? वेव फ्रंट. यस. नाउ व्हाट इज अ वेव फ्रंट? व्हाट इज वेव फ्रंट? So, a source from which more waves can originate? No. No. Wavefront locus. Sir, locus of all point at same medium. Exactly. Locus. लेकिन locus में क्या होना चाहिए? किस type का locus? वो नहीं पता sir. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं. I really like the honesty. नहीं पता है, नहीं पता है, ठीक है. आपने बाहुबली movie देखा है? हाँ सर, देखा है. अच्छा. कोई ऐसा है जिसने नहीं देखा? हाँ सर, देखा है सर. देखा है सर. देखिए सर, जैसे जैसे मैंने मूवी का नाम बोला तो जिन लोगों ने अभी तक कुछ नहीं बोला था वो भी बोल रहे हैं. ठीक है, उसमें जब वो क्या नाम था उसका, वो दाढ़ी वाला, कार्तिकेय, कार्तिकेय था कटप्पा था सर. कटप्पा नहीं, नहीं कटप्पा नहीं, कटप्पा को दाढ़ी नहीं थी. जो बल्लाल देव था सर, बल्लाल नहीं, बल्लाल देव भी नहीं सर, उसका बाप आक्रमण करता है. कालकेय था, कालकेय, सॉरी कालकेय. जब कालकेय आक्रमण करता है तो कटप्पा एक शील्ड का ये बनाता है, देखा आपने शील्ड्स ऐसे? हाँ सर, हाँ देखा. साइड बाय साइड लगाते हैं, ढाल लगाते पूरा है सर. हाँ, वो अलग अलग जगह पे होते हैं कि आगे पीछे होते हैं क्या? स्ट्रेट होते सर, स्ट्रेट होते हैं, राइट? सो ऑल ऑफ देम आर इन द सेम पोजिशन. ऑल द फॉर एग्जाम्पल सोल्जर्स और द शील्ड्स आर इन सेम पोजिशन. इट इज सिमिलर टू दैट ऑफ द वेव फ्रंट. दैट इज ऑल्सो फ्रंट, वॉर फ्रंट हो गया, ठीक है, और शील्ड फ्रंट हो गया. दिस इज नाउ द वेव फ्रंट एंड हियर ऑल द पॉइंट्स ऑन द सेम वेव फ्रंट, दे आर इन सेम फेज. Now understand this very clearly. इसका मतलब क्या है कि फॉर एग्जाम्पल इफ कटप्पा ऑर्डर्स दीज पीपल टू स्टेप फॉरवर्ड फॉर एग्जाम्पल 5 steps, तो क्या वो शील्ड्स उसी टाइप से आगे जाएंगे या कोई आगे पीछे चला जाएगा? उसी टाइप से जाएंगे, बराबर जाएंगे. Are you getting my point? Yes, sir. Yes, sir. Suppose they were at say position say this, say x prime and y prime, okay, and then they move 5 steps ahead, everybody, okay. Yeah, yeah, actually this is spherical, we can just take the this kind of wavefronts, okay. Now from this to this point the distance is same, so these are equidistance. If the phase of this wave was suppose like this, and now this, suppose this is say pi by 2 and then this is 3 pi by 2, to har ek ka ek jaisa rahega, difference ek jaisa rahega. Yes sir. Yes sir. So all the waves have the same phase on the wave front. Are you getting my point? Yes, sir. Now we define a line. ठीक है, अब यहां से जो वेव आ गया ना, जैसे ये वेव आ गया, ये इधर देखो, अब लेफ्ट हैंड साइड में जो डायग्राम है उधर देखो, बड़ा कर देता हूं मैं. Now the wave has come from this direction like this, suppose, and then it falls at point B, and then some part will go to BC, some part will go to BF. And from BC, it will get reflected back to CD and then DE. Now, when the light waves aise aise jayegi, idhar jayegi, theek hai? Ye idhar se idhar jayegi. I don't want to draw all this. At this point and this point, ye humne ek line khich li, DM, theek hai? Now, if the phase of D point and M point, it is same, that means they are in same phase. And then what we can draw is, ऐसे पैरेलल निकाल सकते हैं आगे इसको, सेकंड
suppose second wave front and then third wave front and so and so forth. Are you getting my point? Yes, sir. So suppose these wave fronts are same as that of this. ये जो मैंने ड्रॉ किया है, ठीक है? तो इन दोनों के फेज, इन दोनों के बीच में जो फेज डिफरेंस है वो कांस्टेंट है. तो व्हाट विल हैपन? आइदर दे विल इंटरफियर कंस्ट्रक्टिवली और डिस्ट्रक्टिवली, राइट? अगर फेज डिफरेंस सपोज जीरो है तो कौन सा इंटरफेरेंस होगा, कंस्ट्रक्टिव या डिस्ट्रक्टिव? कंस्ट्रक्टिव होगा, राइट? इफ द फेज डिफरेंस इज सपोज पाई 180 डिग्री देन इट विल बी डिस्ट्रक्टिव, राइट? सो नाउ वी हैव अंडरस्टूड दैट इफ द फेज डिफरेंस बिटवीन दिस पॉइंट डी एंड एम इफ दे आर इन सेम फेज देन दिस थिन फिल्म विल अपीयर, इट शुड अपीयर विद द कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, जो भी कलर आएगा वो. एंड इफ द फेज डिफरेंस इज से 180 डिग्री देन इट शुड अपीयर डार्क या डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होना चाहिए. कितना समझ में आ गया? यस नो? यस सर. फिर से बताओ, फिर से बताओ, एक बार बता दो सर. ठीक सर, रिपीट कर दो सर. एक ये वेव आ गई इधर से, ठीक? इसका एक पार्ट इधर गया, ये रिफ्लेक्ट होके इधर गया, ठीक है? और यहां से रिफ्लेक्शन जो हो गया ये इधर गया. नाउ एट दिस पॉइंट एंड दिस पॉइंट डी एंड एम, ये दो जो वेव आ गए, ये वेव आ गई एक इधर जा रही है अभी और ये वेव आ रही है ये इधर जा रही है, ये दोनों पैरेलल जा रही है अभी, ठीक है? नाउ इफ दिस टू वेव्स आर इंटरफेयरिंग विद ईच अदर, नाउ इफ द फेज डिफरेंस इज जीरो फॉर दिस टू वेव्स, द फेज डिफरेंस इज जीरो, then it is constructive. And if it is say 180 degree, then it is destructive. Clear? Yes, sir. Yes, sir. ठीक है? Yes, sir. Any doubt? Sir, constructive, destructive क्या होता है? Good. Very good question. Now, when the phase difference is zero means when the wave, one wave is like this and other wave has the same phase like this. Same phase matlab, for example, have you seen the army people marching? Dekha hai, yes, army sir. People? Yeah, yes, even sir. NCC, NCC wale. Aisa hota hai ki unko order diya ki march. तो एक ने लेफ्ट फुट उठाया, दूसरे ने राइट फुट उठाया, एक राइट में गया, एक लेफ्ट में गया, एक पीछे जा रहा है. Does it happen? All of them will put the same foot with the same intensity, same distance. ऐसा नहीं होता कि डिस्टेंस कम ज्यादा हो रहा है. So they are in phase. वैसे ही ये वेव्स फेज में रहती है. Then it is called as constructive interference. This is constructive. But suppose one wave is moving like this and the other wave is moving exactly opposite to this. Phase alag hai. So for example, agar aapko ye kaha jaye ki aadhe idhar jao, aadhe udhar jao. Ye bahut famous dialogue hai. So that means some people will go into left direction, whereas the some people will go to right direction. Are you getting this point? Yes, sir. So in that case, one is using the left foot, the other one is using the right foot. Exactly opposite. So in that case, it will be a destructive case. Destructive. Sir. Interference. इसको बड़ा कर देता हूँ, इसलिए मैंने आपको वेक्टर एडिशन बताया था. बताया था
ठीक है. नाउ इफ वी ड्रॉ द वेक्टर एट दिस पॉइंट, ठीक है, एट एनी पॉइंट, एंड इफ वी ड्रॉ द वेक्टर एट द सेम पॉइंट फॉर ग्रीन, व्हाट इज द एडिशन ऑफ दिस टू वेक्टर्स इफ द एम्पलीट्यूड इज सेम? 180 degree. हमने ले लिया और एग्जैक्टली अपोजिट यहाँ पे ले लिया. दिस इज अगेन सपोज दिस इज वन यूनिट एंड दिस इज वन यूनिट. What is the zero. addition? Zero. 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 Now, if the amplitude is becoming zero at every point, if the amplitude is zero at every point, intensity will be also zero. Yes, sir. Yes, sir. Because yes, sir. Intensity is proportional to the amplitude square. अब यहाँ पे आ जाओ. ठीक है, ये मैंने draw करने के लिए सिर्फ ऊपर नीचे की है. Yesterday also told you that this is just a representation. ठीक है, suppose this vector is u 2 unit and this is also 2 unit. ठीक है, इसका line जो है ये यहाँ से, this is also 2 unit and both are in the same direction, same place. ठीक है, यहाँ पे ये draw ठीक से नहीं हुआ है, but both are in the same direction. So suppose this is 2 and this is 2. What is the resultant? 4. 4. What will be the intensity? 4. मतलब intensity is 8. नहीं 16. Intensity 16. Okay. Suppose this is 2 plus 2, that is 4 units will be the amplitude, and intensity will be 16. Proportional to 4 square, that is 16. 16. ठीक है. अगर individual intensity निकाल दे तो क्या होगा? इसकी intensity कितनी आएगी 2 की? 4. 4. इसकी intensity कितनी आएगी? 4. Now you cannot four. Add 4 and 4 and get this 16. Okay? We have to multiply. Yes. You have to multiply. That is not actually the case. You don't need to multiply. You have to add and you have to add the amplitude and make the square. Okay? Yes, sir. So the intensity has increased square of the amplitude times. Okay? So this is constructive interference. So in this case, all the waves will get, or the amplitude of the wave will get added, and therefore intensity will be very high, and therefore it is called as constructive. In other case, what was happening? This was destructing each other. So the intensity was zero. Clear? Yes, sir. Any doubt? Yes, sir. No, sir. अभी आपको मैं आज एक नोट्स शेयर करूंगा. सो यू हैव टू रीड दोस नोट्स. एंड कल मुझे क्या चाहिए? उसके नोट्स के आंसर्स. नहीं, और एक शॉर्ट नोट्स. सो फोटो किस चीज की? फोटो किस चीज की बताई मैंने? बबल. बबल. अच्छा, सो बबल. सर कल मैं ट्रेन में रहूंगा सर, ट्रेन में नहीं पॉसिबल हो पाएगा. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं. मुझे चार पांच भी आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं. ठीक है. और तीसरा, देयर विल बी अ क्विज ऑन दिस यूनिट्स. ठीक है, तो मैंने ऑलरेडी आपको ये शेयर कर दिया है, यूनिवर्सिटी फिजिक्स. सर कहाँ पे?